अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू नवाल ब्लॉग। और आप सब कैसे हो? सुबह के बज गए 11 और अभी मैं कर रही हूँ अपना ब्रेकफास्ट। तो मैं ब्रेकफास्ट में सिर्फ एक ब्रेड और एक ऑमलेट खाती हूँ और एक ग्लास दूध। कभी कभी मैं अपने लिए ये लड्डू लेके आती हूँ तो ये कभी कभी ये लड्डू खा लेती हूँ, तो उस दिन मैं ऑमलेट और ब्रेड नहीं खाती हूँ। तो मिलते हैं ब्रेकफास्ट के बाद। वो खाना है मेरे हाथ का वाइट कौरमा, तो मैं अभी जा रही हूँ चिकन वाइट कौरमा बनाने। फिर आपसे मिलती हूँ आहिस्ते आहिस्ते बनाते हुए। मैं रेसिपी नहीं दे रही हूँ, लेकिन आप लोग फिर भी आके उस पर देख सकते हैं वीडियो पे। तो मैं बनाते बनाते आपको दिखाती हूँ। अभी सूफिया, आप मेरे गोदी से उतर जाओ बाबा। सूफिया को मेरी गोदी से उतरना ही नहीं है, जब मैं आती तो उसको मेरी गोदी में ही बैठे रहना है ना? पापा, ए देखो पापा शर्मा गई मेरी। जीरा, दालचीनी और छोटी इलायची इसे हमारे रोस्ट करूँगी। एक मिनट इसको आ गया तो इसमें डालेंगे प्याज। हम लोग को ग्रेवी ज़्यादा चाहिए, प्याज डालेंगे। ऐसे वीडियो बनाने वाली थी, लेकिन मैंने सीखे रखी वही खाने को ऐसे भी बनाएंगे। इसको तो रेड नहीं करना है, सिर्फ हल्का सा पिंक शेड में लाना है बस, पूरा रेड नहीं करना है। ये अदरक लहसुन का पेस्ट, भूनने के बाद चिकन डालूंगा। चिकन रेसिपी के लिए फोन लेके खड़ी होगी, मैं क्या करूँ? चिकन के बाद ग्रीन चिली, तो जब तक पानी निकाले तो भूनेगा। चिकन में से इतना पानी रिलीज हुआ है, अब इसमें थोड़ा सा एक चम्मच धनिया, ये आपकी मर्जी, आप लोग डालना है तो डालें, मैं डालती हूँ। चिकन थोड़ा नरम हो गया है, अब इसके अंदर दही डालूंगी। दही के पानी से और चौंकेगा। नहीं मुझे पानी आ रही है, बहुत तेज हो रही है, गाड़ी में थोड़ा लेट हो गया। सब कुछ कर दी और जो मेन चीज़ थी मैं वही भूल गई, नमक डालना। आप दही को मिक्सर में ग्राइंड करके डाल सकते हो। मसाला अच्छे से भून गया है, तेल भी छूट गया है। अब ये टाइम पे अब इसके अंदर पिसा हुआ काजू दही के साथ अच्छे से पीस के अभी कटोरा सालन वाला जबरदस्त दिख रहा है, टेस्टी टेस्टी। मुझे इसको खाने का कमेंट में लिखना प्लीज। ये खाने में बहुत टेस्टी है। इसको काजू के साथ, काजू की स्मेल जाए तक के 2-3 मिनट या 2-5 मिनट। अभी इसमें अपनी ग्रेवी के हिसाब से पानी डालने का, जितनी हमको चाहिए, पतला अपने को चाहिए। काजू डालने के बाद थोड़ा स्लो आंच पे ही रखने का, ये मीडियम ग्रेवी में ही अच्छा लगता है। ये अभी भी बहुत ठीक है। सॉरी बॉईल आ गया है, सॉरी बॉईल आ गया है। अब इसमें कोथिंबीर डालिए, इसको 2 मिनट की पावर। सो गाइस, खाना रेडी हो गया है। अब हम लोग खाना खाने बैठ रहे हैं, तो आ जाइए खाना खाने। आज चिकन कोरमा, यम्मी यम्मी सा, जीरा राइस, जीरा राइस और सलाद। और ये जेड जो खाने बैठा है, ये मरिया। सो फ्रेंड्स, मुझे सर्दी हो गई है और मैं जा रही दवा लेने के लिए। फिर मैं दवा लेके आके आप लोग से मिलती हूँ।
सामान भी लेने का था घर का सामान भी ले लिया मैंने। तो मिलते हैं घर में। वाह वाह, मुझे सताते नहीं। सो जाओ। चेरी चेरी हाथ में लाके गुस्से में आ जाती है। सुफिया आपने गिरा दिया। आपने चोटी डाले सूफी, सुफिया आपने चोटी डाले हो। आपकी चोटी तो बहुत क्यूट लग रही है सुफिया, है ना। और आपने ये मरियम फटाफट ओट्स खाते हुए कि इसका कोई जल्दी से खा नहीं जाए। और ये सलमा जो जितना भी खा ले लेकिन इसके आम को नहीं लगता है। दोनों सेम है। इनका वजन ही नहीं बढ़ता है और इन्हें वजन बढ़ाना है ना सलमा। वैसे आपका वजन नहीं बढ़ने का राज बताइए। यही रास्ता आज तक पता ही नहीं चला। ये देखो ये हेलो हेलो चिल्लाते हुए। बोला आगे बस हो गया, कितना हाय करोगे। अभी तो सबको याद भी हो गया होगा ये नवाल का ब्लॉग है। बोलो सब्सक्राइब करो प्लीज, सब्सक्राइब इट। सुफिया बोलो प्लीज सारा सब्सक्राइब इट। जैद भाई का है, जैद भाई हाँ नहीं है। बैठ के पियो पानी, पानी बैठ के पीते हैं। सो गाइस बताइए आपको मेरा व्लॉग कैसा लग रहा है, आप लोग एंजॉय कर रहे हो या नहीं, आपको कैसा व्लॉग चाहिए आप मुझे बताएं कमेंट कर। सो गाइस अब बहुत लेट हो चुका है और अब हम जा रहे हैं सोने के लिए। इन लोगों को सुलाना है और फिर इंशाल्लाह कल मुलाकात होती है एक नए व्लॉग के साथ। तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। क्या इनकी बात नहीं ख़त्म होगी। तो मिलते हैं इंशाल्लाह कल के व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़, गुड नाइट।